अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम करे। मैं एक फैंसी बाजू बना रही हूँ। ये इसके कफ़ के लिए बुकरम काट रही हूँ रेशमी कपड़े पर। ये मैंने इसको बुकरम काट लिया। मुझे बुकरम कफ़ का साइज़ थोड़ा बड़ा चाहिए ताकि मेरी बाजू थोड़ी लंबी हो सके। ये मेरा बॉर्डर है जो इसके साथ अटैच होगा। इसको मैं शेप दे लूँगी। शेप देने के बाद फिर मैं इसको काट लूँगी। ये देखिए मैंने शेप दे ली। अब मैं इसको गुलाई में काटूँगी ऐसे। मुझे चौड़ाई लंबाई जितनी चाहिए थी मैंने उतनी रखी है। आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने बाजू के हिसाब से। ये देखें, अब इसको हम ऐसे करेंगे। मैं आपको कपड़े के साथ अटैच करके भी दिखाती हूँ। मैं आपको कपड़े के साथ लगा के दिखाती हूँ। ये देखें, ये मेरा कपड़ा है। ऐसे यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे। अब मैं इसको दो हिस्सों में करके कपड़े के साथ अटैच कर लूँगी। ये मेरा कपड़ा है और इसके ऊपर मैंने इस बॉर्डर वाला, इसके ऊपर मैंने अटैच करना है इसको। प्रेस की मदद से इसको इसके साथ अटैच कर लेना है। बुकरम आपने लट्ठा बुकरम जो होता है वो नहीं लेना, हार्ड वाला। आपने सॉफ्ट बुकरम लेना है। ज़्यादातर कफ जो हैं वो लट्ठे बुकरम के बनते हैं, हार्ड वाले के। ये मैंने इस तरीके से इसके साथ प्रेस कर लिया साथ। और अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि यहाँ से हमने सिलाई लगानी है और आगे की साइड पे हमने सिलाई नहीं लगानी। एक्स्ट्रा कपड़ा हम छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद उसको फिर हम कटाई कर देंगे और इसको गोल शेप में कपड़ा काट देंगे। ये देखिए मैंने दूसरा हिस्सा भी इसका यहाँ पर प्रेस कर लिया। इसको प्रेस करने के बाद आप इसको कपड़ा रख के दिखाती हूँ। इसकी बैक साइड का कपड़ा है, अंदर वाली साइड का। इसको हम उल्टा करेंगे ऐसे और फिर इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है। अब मैं इसको काट रही हूँ। अब इसको किंचिस की मदद से काट कर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है सारा वो उतार देंगे हम इसका। और इसके लिए फिर हम अब इसके अंदर अटैच करने के लिए हम दो लूप्स बनाएंगे। देखिए मैंने दो लूप्स बनाए हैं। एक बाजू मैंने तैयार कर लिया है, दूसरा बाजू में लूप्स आपके सामने डालूंगी इसके अंदर। और उसके ऊपर हमने दो दो डबल सिलाइयाँ लगा देनी है ताकि ये मज़बूत हो जाए। लूप्स और बटन की मदद से खींचने से निकले ना। ये मैंने लूप्स लगा लिए। ये देखिए अब मैंने बाजू की अगली साइड पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा डालना था वो डाल दिया है कंधे वाली साइड पे। अब मैं आपको बताती हूँ, इस पे छोटे छोटे बारीक बारीक चुन्नट्स डालने हैं। उल्टी साइड को हमने बाजू को फोल्ड करना है और ऊपर सिलाई सेंटर में जो मेन पॉइंट है सेंटर, वहाँ पर सिलाई लगाते हुए साथ साथ चुन्नट डालने हैं। ये मैंने चुन्नट डाल दिया, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें ऐसे। दोनों बाजुओं को मैं प्रेस करूँगी। प्रेस करने के बाद फिर हम इसका कफ अटैच करेंगे। मैंने प्रेस कर लिए हैं। फाइनल जब बनकर तैयार हो जाएगा तो फिर आपको समझ भी आ जाएगा और बहुत ही खूबसूरत भी लगेगा। ये देखिए हम कफ को सेंटर पॉइंट लेंगे दोनों साइडों से, अंदर से भी और बाहर से भी। और अंदर के जो है एक प्रिंटेड बाहर है और अंदर वाला जो सिंपल है थोड़ा सा, वो हम बाजू के साथ अटैच करेंगे। उल्टी साइड से पीछे की साइड पे रख के बाजू पर रख के सिलाई लगा देंगे। ये
ये देखिए ऐसे, और फिर हम इसको सिलाई लगा देंगे। यहाँ से सिलाइयाँ जो लगी हैं पहले वो उसको अंदर कर देंगे, और फिर हम चारों तरफ से उसको सिलाई लगा के मजबूत कर देंगे। यहाँ तक हमने सिलाई लगाई। अब इसके गोल शेप पे आगे भी सिलाई लगा देंगे। आप चाहें तो डबल भी लगा सकती हैं। मेरा कपड़ा प्रिंटेड था तो मैंने इसके ऊपर सिंगल ही सिलाई लगाई है। ये मैंने सिलाई लगा दी। अब मैं इसके ऊपर बटन जो मोती अटैच कर रही हूँ, इसको थोड़ी सी फैंसी इन्हेंस करने के लिए। मैंने चुन्नट का फासला कोई 1 इंच का रखा है। आप अपने हिसाब से रख सकती हैं, कम ज़्यादा छोटा बड़ा भी कर सकती हैं। मैं पूरी उम्मीद करूँगी कि मेरी बहनों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाल्लाह। दुआ में याद रखा करें। आपको मैं ये पहन कर दिखाती हूँ। अल्लाह हाफिज़।